And here the lady is. Very good evening, ma'am. Came jo. Namaskar, vanakkam, assalamu alaikum, sat sri akal, namaste. Meri taraf se, kaisi hain aap? Ekdam fine, ekdam rocking. Wow, बिल्कुल. आपको देखती ना चेहरे पे मुस्कुराहट आ गई. क्या मुस्कुराता हुआ चेहरा आपका, क्या एनर्जी है, क्या पॉजिटिव वाइब्स आपकी. सीरियसली कहां से ला दी आप इतनी एनर्जी? Born with it. What an answer, what an answer by the great performer. Ma'am, it's really an immense pleasure for me and honor to be here on screen with you. Meri matlab haisiyat nahi hai ki itne bade shakhsiyat ke saath screen share karu, but aaj kar raha hu. Thank you so very much for taking your time out and being part of this chat show with Mycology on the Women's Day week special happening over here. It really means a lot. It's a blessing to be a woman and you have honored me on such a week. So thank you a lot. Thank you so much, ma'am. And we say that when there's a woman, there's magic for sure. And you are here, so magic to hona hi banta hai. Aur aaj magic kya hone wala hai? Main jinko aapke saath aaj bulane ja raha hoon yahan pe, unko main bahut pyar karta hoon, bahut respect karta hoon, aur unse bahut kuch seekhta bhi hoon. He's a man with long hair, French beard, along French beard nahi, but different style. Main French beard kehta hoon, Sanju Baba style mein. Re Baba. Along with that, he's a dimple on his left cheek. A man with lots of respect, a man of substance, a lot of experience, an automobile engineer. Yes, he's an automobile engineer, RJ, DJ, whatnot he is. Above all, he is such a grounded person. Please welcome on screen with us, Mr. Joe Bhatt. Main kya Mohali kida? Kaise ho, Mycology walo? What an honor to have both of you at the same time on same screen, having me as well. And aur bhi Mohali kitna main kyun bol raha hu, kyunki Joe Paji is the only one right now who is being the official MC for India Sri Lanka ongoing test match. Yes, and he has hosted many IPL matches, been the official anchor or MC for those big cricketing events. So pleasure to have you. Oh, sir, ek bar ye wala left pose dena aur dimple dikhna chahiye ek bar aise ungli gaad ke. Oh god, I'm blessed to have you both. I love him for this innocence. I seriously love him for this. Welcome to both of you. Aur thanks Manan, thanks ho gayi to please payment mat karna. Good to see you. वैसे मेरे को 50 रुपए मिलने होते, उसमें से प्लीज पेमेंट कट जाएगी. गलती होगी तो माफ कर देना, पहले ही बता रहा हूँ. Wow. Yeah, Women's Day is approaching. Yeah, it's something which I think rightfully sort of solidifies the world's belief in the ladies. Because हाँ, मानते हैं कि ये एक पुरुष प्रधान समाज है यहाँ, क्या पूरी दुनिया में. तो वहां पे जब ladies come in the front and especially हमारे देश में जिस तरह से we respect them and you know hum, I think ours is one of the only few countries jahan pe deviyon ko pooja jata hai, you know what I mean? Yes, exactly. So which is a thing, and Women's Day is something where I think I will dedicate it to my wife, my two daughters, my mom, both my sisters and a lot of cousins that I have, they're all girls. So yeah, and she's been an inspiration. Jaise aapne bataya ki she's been into reality shows herself and she's got that infectious smile on her face. Kaise hai ma'am aap? Ekdam fine, ekdam fine. By the way, roj aajkal Women's Day, so you don't need a special week for it. But the Manam has created something, so it's our team work. Which has created this. Yes. Not only me, it's our team, mm-hmm. idea and execution all together. Thanks to my team. But it's really an honor to bring us in front of the world, mm-hmm. Because these are very little moments which counts a lot in our life. Right. So, Saad ji, agar ijazat ho to shuru kita jaye kam aaj. Yeah, yeah, please go ahead. I'll just sit down and watch. Sir, decide to kuch aur hai aise. मुझे बात कर रहे हैं? हाँ जी, ठीक है. मैंने सोचा आप सिंधु जी से बात कर रहे हैं, तो मैं
राइट उनसे भी बात करेंगे. देखा दिस इज व्हाट आई लव अबाउट हिम, ही बिकम्स सो इनोसेंट एट वन गो, यू नो लाइक दिस. ओके सो सिंधु जी, आपके बारे में इतना कुछ पता हमें, इतना कुछ हमने पढ़ा आपके बारे में, इतनी जगह आपको देखा भी, इतने बड़े स्टार्स के साथ आपने काम किया. सो स्टार्टिंग विद द वेरी फर्स्ट स्टेप ऑफ लाइफ, हाउ इट ऑल स्टार्टेड, द जर्नी स्टार्टेड एज अ डांसर टू बी ऑन स्टेज परफॉर्मिंग, स्पेशली द क्लासिकल डांस फॉर्म कॉल्ड भरतनाट्यम. Actually, I've been learning under Guru PRC Nair for almost 26 years now. He's still there, and I, whenever I get time, I go to him and I rehearse and I come. More of a stage appearance, I've stopped, and I've got more into events now. But I still keep my practice on, and I go and meet my Guru, and I keep myself updated. Wow. And even the Kathakali session, whatever blessings I've got it from him only. Wow, that's great, ma'am. So, ये शुरू कब हुआ? मतलब मैं जानना चाह रहा हूँ शुरुआत कहाँ से हुई इसकी, आपकी डांस की और आपकी जर्नी एक साथ. To be very honest, मेरे डैडी को डांस इतना पसंद नहीं था, तो 10th standard तक तो मेरे को allowed नहीं था. After 10th standard, my mom supported me and I came out and I started learning and I started performing on stages. And as I got the applause, that's the time when my dad felt, no, she is really into it. And then he gave me a green signal to go ahead. Wow, that's great. But wo definitely har ghar mein rehta hai ki hum cricket khelna chahte the, hamare father ko problem thi, cricket nahi khelna, padhai pe dhyan do. Aap dance karna chahte the, father ko problem. But ye hamare sath aise hi kyun hota hai? Jo paaji main puchna chahunga, matlab father hi kyun atakte hain? Why? Thoda mere case mein different tha because papa ji was a national champion of gymnastics in his times. Oh. So he also represented the UP state. Mm-hmm. And unhone support to kiya. Mm-hmm. But then again, zamane ki baat hai. I'll tell you, it's only about times and how trends were. Mm-hmm. Agar hum notice kare to us time pe, ek to opportunities nahi thi. Media itna strong nahi tha. Aur kyunki ghar walon ko itna exposure nahi tha media ke through bhi, achha ye bhi hota hai, achha ye bhi hota hai. To options were limited. I mean, I would say, Sindhu ji would probably agree with me, कि अब जिस बैकग्राउंड से हम हैं और वहां पे वो यही चाहेंगे कि बच्चे हमारी लेगेसी को आगे लेके जाएं, काइंड ऑफ थिंग. एग्जैक्टली. तो वो भी एक होता है, बट फिर आस पड़ोस का प्रेशर होता है और इंटेलिजेंट बच्चों का प्रेशर होता है जो कि डॉक्टर और इंजीनियर बनना चाहते हैं, यू नो. यू सेड इट राइट. So I can imagine ke, yeah, Sindhu ji, aapke saath bhi ye hota hoga, especially because wo ek wo girl ya lady hone ka ek hota hai. To yeah, he asked you a brilliant question. To fir you faced a little, matlab kaisa lagta tha jab daddy kehte the na beta nachenge nahi, hum aisa karenge, ab doctor banenge, engineer banenge. To actually wo scene aisa tha, my dad was in Saudi. So he used to come every 2 years for vacation for 2 months. So when he was in Saudi, I used to go to dance class. So then he used to come back for me to sit at home. So, but ek bar aisa ho gaya ki mera stage performance tha and he dropped down and he came home and he asked, where's Sindhu? And I was, my mom couldn't hide from him. And they directly came on the my annual day function in my college. And that's the first time when he saw me on stage. And he was so strict, like no putting lipstick, no liners and all. But the biggest surprise for me was after the show he went. So I was a bit scared. I didn't know how he'll react. But the first thing he did was he bought a makeup case for me. And that was the biggest blessing for me. That showed that he has accepted the fact there's a dancer in me. And from that moment, he never stopped me. So that was a very beautiful memory of my life. Wow, that's so beautiful. That's a touchy moment as well. अच्छा मैं एक चीज कहूंगा, अभी आपने ना आंखें जब आप बता रहे थे फादर में, तो आपने आंखें ऐसे करी, कुछ मुद्राएं अगर फेशियल एक्सप्रेशन मिल जाए हमें मजा आ जाएगा देख के, थोड़ा सा सीखने को भी मिलेगा और मजा भी आएगा. अरे नहीं यार, don't do that. That happens all of a sudden with music, it just goes on. It's there in our blood. Music बजती है तो हमारे हाथ पैर एकदम automatically चलने लगते हैं. Even okay. When we speak, that comes out. Mm-hmm.
But as you said, I have seen and kept it to it that I keep my profession and my passion alive. Right. Jitna maine 26-27 years se main jo dance kar rahi hu, utna hi time maine finance industry ko bhi diya hai. Okay. I've been into wealth management and I'm still continuing with it. You name it, mutual fund, insurance, share market, currency, commodities. So 9 to 3:30 मैं एकदम dedicated हूँ वो फील्ड में, कोई phones भी नहीं attend करती हूँ. उसके बाद जो है it's my life. So I kept both. जो पाजी मैं क्या पैसे वाली सामी मिल गई है सन्नू, पैसे वाली. पैसे मेरे पास नहीं है, market से लाना पड़ता है. लोन दे दूंगी. हाँ हाँ, 10 करोड़ का मिलेगा क्या? 10 करोड़ बस वो पिक्चर आती ना धमाल, उसमें 10 करोड़ चाहिए मेरे को, लो 10 करोड़ चाहिए हमें भी. अभी मार्केट नीचे है. तो सिंधु जी, क्वाइट इंटरेस्टिंग दिमाग में मेरे चल रहा था जब आप ये सब बता रही थी. एक छोटी बच्ची सिंधु जो जब भी अकेली होती है और पैशन है उनका डांस करने का, टू यू नो गेट डू दिस एंटरटेनमेंट स्टफ, तो उसमें हमें अकेले क्या चलता था दिमाग में? ड्रीम्स लाइक सब लोग स्टेज, मैं ना स्टेज लाइट्स, मैं ऐसे ड्रीम करती थी कि मैं उधर खड़ी हूँ, पब्लिक मुझे देख रही है, मैं उसको कैसे रिएक्ट कर रही हूँ. Those things really kept me inspired and kept me going. कि जो हम सोचते हैं वही होता है. Till you don't dream, it does not come true. So I've dreamt of this stage and I've been blessed that my dreams are coming true. Wow, क्या बात? Right. तो वो journey आपकी वहाँ से शुरू हुई. You got the blessings from your father as well, the consent as well, love, blessings, everything. वो जर्नी फिर आगे कहाँ बढ़ी, वो हाउ इट वेंट ऑन फर्दर हेड, थोड़ा सा उसके बारे में और प्लीज. नहीं, इट जस्ट केप्ट गोइंग, आई डिडंट स्टॉप. मीन मैं शायद बहुत लेट स्टार्ट की, सब बच्चे 5 साल 7 साल के उम्र में स्टार्ट करके जब 8, 9, 10 आता है, पढ़ाई बोल के उन लोग का पूरा डांसिंग कैरियर बंद हो जाता है. वेरी ऑनेस्टली अरंगेटम हो गया, तो एक्चुअली अरंगेटम मीन्स दैट इज अ स्टार्ट, नाउ यू कैन परफॉर्म ऑन द स्टेज. पर यहाँ पर आजकल के इसमें अरंगेटम हो गया, पैसा खर्चा किया, अच्छे स्टेज में परफॉर्मेंस किया, उसके बाद बच्ची आगे बढ़ती नहीं है. आई डोंट अंडरस्टैंड. अरंगेटम मींस नाउ यू आर रेडी टू परफॉर्म ऑन बिगर स्टेजेस. यहाँ पर तो 8, 9, 10 हो गया, पढ़ाई बोल के उनका पूरा डांसिंग का जो हॉबीज है उसको बुक्स के अंदर दबाया जा रहा है. लेट देम ग्रो, लेट देम लिव, एंड यू कैन स्टिल हैव योर पैशन एंड प्रोफेशन लाइफ टूगेदर. यू जस्ट नीड टाइम मैनेजमेंट. आजकल के जितने भी बच्चे हैं, मैं उनको और उनके पेरेंट्स को वही बोलना चाहती हूँ, बच्चों को रोको नहीं, उनको अपना लाइफ जीने दो. इफ यू अलाउ देम टू लिव, दे विल ग्लो एंड ग्रो मोर. राइट, दैट्स ट्रू. एक बात जो पाजी और मेरे बीच में बहुत कॉमन है, इनफैक्ट आपके भी कॉमन होगी, जो हम इनफैक्ट डिस्कस भी कर रहे थे, कि हमारे टाइम पे ये नहीं था, तुम्हारे टाइम पे ये है, और वो लीजेंसी हमारे टाइम पे नहीं, तो लेकिन आज की जनरेशन को जो फैसिलिटीज मिल रही हैं वो अगर हमारे टाइम पे होती शायद हम लोग भी कहीं और थे. ऐसा कभी कोई ख्याल आपके मन में या कोई विचार आता है कि मतलब? ऑफ कोर्स आता है, ऑफ कोर्स. देखो, अभी मैं टू बी वेरी ऑनेस्ट, लास्ट 10 साल से मैं रियलिटी शो में जुड़ी हूँ, बट वी आर ऑल बैकस्टेज हीरोज और हीरोइन, यू कैन से. वी हैव नेवर कम इन फ्रंट ऑफ द पब्लिक. तो लोगों को लगता है कौन सिंधु नायर, यू नो, स्टिल the name Raghav or Vaibhav or any big people who are seen on the screen, जब तक वो नाम नहीं आता है तब तक वो recognition आज की भी तारीख में बाहर नहीं public में आ रहा है. True. To be very honest, I'm not blaming the older generation, but at that time we didn't have so much of exposure or so much of reality shows to showcase ourselves. Maybe that is the reason we always stayed back. But now I feel it is time we also need to come front, plus we need to bring the new generation in front with whatever contacts and whatever facilities we have. The social media is so strong. Aajkal to sabhi ka YouTube channel nikla hai. So why not? If it's a good dancer, it's a good singer, it has a good mono act, let it come in front of the public. You're doing a great job bringing artists in front. Right. So maybe ye 10 saal pehle hota, so we would have been on a different scenario.
राइट जो बाजी आप कुछ पूछना चाहेंगे यार एडिशन तो यही है कि अपने आप को देखिए एक तो रिसोर्सेज नहीं है दूसरा अपॉर्चुनिटीज नहीं है तीसरा फाइनली आपको घर वालों की एक सपोर्ट मिल जाती है ठीक बट आप खुद को प्लान करते हो कि आपने कहीं जाना है अब उस जर्नी पे जाने के लिए आप तो अकेले अब आपके साथ कारवा है आपके साथ आर्टिस्ट हैं आपके साथ अपॉर्चुनिटीज हैं अपॉर्चुनिटीज का कारवा अपने आप बदलता है लेकिन जब आप घर से निकलते हो तो आप अकेले होती है तो वो हाउ वुड यू लाइक प्लान वर यू लाइक के भाई अच्छा अब इतनी बड़ी पानी में एक तिनका है तो जिधर को जाएगा पानी ले जाएगा और यू हैड टू ऑब्वियसली स्विम द ऑपोजिट डायरेक्शन एज वेल तो आपने कैसे मतलब क्या प्लान किया कि नहीं बहुत स्ट्रगल तो लगती है ये इंडस्ट्री में इट्स नॉट इजी बिकॉज इट्स अ कॉम्पिटिटिव फील्ड एंड एवरीवन इज इनटू इट सो इफ यू हैव टू डू समथिंग डिफरेंट यू हैव टू स्टैंड आउट अभी जैसे मैंने घुंगरू जो ऑल इंडिया डांस फेस्टिवल किया था इट वॉज अ बिग चैलेंज फॉर मी क्योंकि फर्स्ट ऑफ ऑल गेटिंग स्पॉन्सर्स इज अ बिग चैलेंज सेकेंड इज गेटिंग आर्टिस्ट I wanted to create a platform for all the best artists available all over. So I started with Bombay, where I got in first go 50 groups with more than 450 artists who came forward and performed from me. I saw to it I don't charge any entry fees. I saw to it I don't keep any tickets. Because kya hota hai, aajkal artist ke parents ko bhi agar event dekhna hai, so they are charged for their children. तो जब अपने बच्चे परफॉर्म कर रहे हैं और हमें पैसा देना पड़ता है तो फिर वो प्रोग्राम का मतलब क्या बट टू क्रिएट ऑल दिस यू नीड फंड्स इट्स नॉट इजी यू वोंट बिलीव ऑल माय कॉलेज फ्रेंड्स एंड ऑल द एसोसिएट्स हूएवर वर देयर विद मी दे सपोर्टेड मी दे सेड सिंधु व्हाट यू वांट टू डू मतलब देखिए यार तू क्या कर सकता है तेरे को कितना होता है 5000 10000 15000 जो भी बन पड़ता है तू अपने हिसाब से हेल्प कर ठीक है लाइट का मेरे को इतना खर्चा आ रहा है तू कितना दे सकता है फूड का मेरे को इतना खर्चा आ रहा है ट्रॉफी का मेरे को इतना खर्चा रहा है यू वॉन्ट बिलीव आई डिड द ओवरऑल शो ओनली ऑन बार्टर सिस्टम एंड आई डिडंट अर्न अ सिंगल पैसे बिकॉज माय एम वाज नॉट मनी माय एम वाज टू गिव डिजर्विंग आर्टिस्ट अ प्लेटफॉर्म एंड बिफोर दैट आई सॉ टू इट दैट आई गिव रियली गुड आर्टिस्ट मैं कोई भी इमेच्योर आर्टिस्ट को मैं प्लेटफॉर्म नहीं दू बिकॉज वेन आई एम नॉट चार्जिंग वेन आई एम नॉट कीपिंग टिकट्स आई नीड द बेस्ट आई केप द वीडियो ऑडिशंस And I got the best out of it. And that's why Ghungru became a brand in 1 year itself. And wow. this year again, I'll be coming up with it on in May. मैम इसलिए तो नहीं आपने कहा चलो मुझे घुंगरू चलाना था साथ के साथ मैं फाइनेंस मैनेजमेंट भी सीख लूं पैसा कहीं से तो आएगा मुझे चलाना घुंगरू का देखो कोई भी चीज अगर चलानी है टू कीप योर पैशन अलाइव पैसा तो जरूरी है तो आपको मेहनत भी बहुत करना पड़ता है एंड थोड़ा अपना रिजर्व भी लगता है इट्स नॉट एज इजी एज यू थिंक कि हाँ चलो दूसरे ने दे दिया और हमने कर दिया उससे शो नहीं होता है यू हैव टू फर्स्ट पुट इन योर मनी And then only people will support you. Till you don't put and move, कुछ नहीं होता है. That's very true. So ma'am, जो पाजी ने बात की थी कि वो journey, जैसे आप घर से निकलते अकेले होते हो, journey से अकेले से वो कारवा कैसे बनता है? तो आपको जब इतना कुछ आपने सीख लिया, आपको घर से भी support मिलने लग गया था, तो आपने कभी pitching करा कि मैं किसी reality show में perform करूँ, मैं भी एक बड़ा नाम बनूँ, screen पे दिखूँ, लोग मुझे पहचाने, तो वैसा कुछ आपने किया आगे? Before hitting the backstage. To be very, very honest. मेरा एंट्री पहले रियलिटी शो में था इन डांस इंडिया डांस सुपर मॉम्स जो फर्स्ट सीजन आया था आई हैड गॉन देयर एज अ पार्टिसिपेंट फॉर कथकली बट माय कंपनी वाज नॉट रेडी टू गिव मी द 3 months पैन लीव सो आई बैक्ड आउट बट सेम सीजन में मेरे को श्रद्धा और शाश्वती को कोरियोग्राफ करने का ब्लेसिंग्स मिला विथ हेल्प ऑफ माई गुरु एंड गुरु सन प्रजेश वी वेंट एंड वी डिड दैट एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट दैट वॉज माई फर्स्ट एंट्री इन रियलिटी शो वहां से जो जर्नी मेरी चालू हो गई सब लोग पहले काम करते हैं बाद में स्क्रीन पे आते हैं मैं पहले स्क्रीन पे आके बाद में काम करने लगी हूँ उसके बाद आई रियली डिडंट स्टॉप ये जो 10 साल में मेरी जर्नी रही है देन आई टुक अ फ्लाइट अप सीधर हाय हाय अच्छा एक चीज जब टेक ऑफ कर लिया राइट जब आप फर्स्ट सीजन में गए तो उस टाइम जजेस इफ आई एम नॉट रॉन्ग गीता मा रेमो डिसूजा एंड लैरेंस नहीं नहीं दैट टाइम फरा जी थे और टेरेंस सर थे और ये उनका उनका सीजन था
उनका सीजन था पराजीएन हां यस। अब ना एक नौ सिक्के की तरह एक लेमैन की तरह मैं आपसे सवाल पूछूंगा। देखो उस्ताद जी बैठे, उस्ताद जी तो समझदार है, ज्ञानवान है, मैं थोड़ा सा बच्चा अभी सीखूंगा। ये जब आप ऑडिशन के लिए आते हैं, लोगों को लगता है आप जाते हो, आप कहते हो मैं डांस करने आया हूँ, सीधा आपको स्टेज पे लाते हो, टीवी पे दिखता है, लोग ये सोचते हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं। देयर आर मेनी फिल्टर्स इन बिटवीन। वो जर्नी एक बारी प्लीज। यू हैव टू गो, वहां पर क्यू होती है, वो क्यू में फिर आपको बुलाया जाता है, आपका ऑडिशन होता है, ऑडिशन होने के बाद ऑन द स्पॉट वहां बताया जाता है कि यू हैव बीन सेलेक्टेड फॉर द सेकंड राउंड और नो। फिर वो सेकंड जो राउंड होता है वो टीवी राउंड होता है, यहाँ पर आपको स्क्रीन में दिखाया जाता है। एंड उसके बाद फिर वो छापना चालू हो जाते हैं। देन यू गो टू द टॉप 20, टॉप 10, टॉप 5, देन एवरीथिंग इज ऑन स्क्रीन। बट इट्स रियली टफ, इट्स नॉट सो इजी। बट बिकॉज ऑफ दीज काइंड ऑफ रियलिटी शोज टुडे हैव गॉट सो मेनी बिग स्टार्स लाइक धर्मेश, राइट, राघव, शक्ति, Salman, these people have all come from Puneet. Many good artists got a platform. इस चीज में मैं बहुत दिल से रेमो सर का बहुत मैं दिल से मैं उनको रेस्पेक्ट करती हूँ. What he has done for the artist, he has really picked up one artist and given them a platform. बहुत मैं उनका रेस्पेक्ट करती हूँ ये चीज को. Wow, that's really great. That's so sweet of you. Respect करना और उसको actually बयां करना दोनों में बहुत फर्क है, बहुत गट्स लगता है किसी को सोशली आप ऐसे रिस्पेक्ट देते हैं और बयां करते हैं। नहीं तो, और जब आप कथकली सेशन लेके जाते हो ये आर्टिस्ट भी आपको बहुत मान देता है, बिकॉज कथकली जो है भगवान का एक रूप है। जब हम उनको तैयार करते हैं बहुत उनको प्रेयर सब करके उनसे मुकुट का प्रेयर करवा के फिर ही हम लोग स्टार्ट करते हैं। इवन जो नामम बनाते हैं जो फर्स्ट, वो भी प्रेयर करने के बाद ही, तो उन लोग में इतनी डिवाइन फीलिंग आती है। Oh, they, you feel so blessed. Artists like Siddharth Jadhav, Prince Narula, when they bow in front of us, take our blessings and go on stage, so that is where you feel, yeah, you have earned. The respect is not purchased, it is earned. Wo cheez jo hai na, it cannot be expressed in words. Wow, that's so miraculous. Means never thought of that. Jadhav, Trupti and all so down to earth, so humble when we work with them. So aise lagta hai are ye to bahut bade artist hain, so inke samne to hum kuch bhi nahi hai, but jab wo hame maan dete hain tabhi hame lagta hai ki nahi, we have earned something. Acha, ek sawal mere dimag mein abhi bhi khatak raha hai. Aap audition dene gaye, aapne audition diya, aap select hue, aapke office walon ne aapko support nahi kara, but how the judges or the management, backstage management, founded you to train them? It just happened, you know. It just, मेरे को था कि I wanted to be seen on the screen. But क्या होता है, even our families were running on my job. So I couldn't take a risk of leaving that job and getting into it. Means वो time भी हमें compromise करना पड़ा. If I was financially sound, maybe I would have just gone and been there. Yes, yes, that's true. But my bread and butter was very important for me that time. That's obvious. That's so obvious. Somewhere or the other, we compromise on our dreams. At times. कहते हैं कई बार शायद वो okay with it. I am okay. सही समय नहीं था शायद इसलिए, लेकिन आज जहाँ है बहुत बड़ा मुकाम है आपका, आपका नाम है definitely. और आप ये देखिए कि जॉब चलते चलते सिखाने जाती थी, वो कैसे मैनेज करोगे और साथ के साथ आर्टिस्टों ने कैसे मैनेज करोगे सर, दैट्स अनदर टफ जॉब टू मैनेज ऑल दीस थिंग्स टुगेदर। हैट्स ऑफ टू यू मैम, दैट्स व्हाट द लीड बाय गिवन फॉर इट। कथकली ये वहां पर ही नहीं, मैं और भी बहुत जगह पे सिखाने जाती हूँ। व्हेनेवर आई गेट अ फ्री टाइम आई टीच वेरी लिटिल किड्स, आई टीच ओल्ड एज होम, there is old age home in Nerul, जहाँ पर मैं 60-99 age के लोगों को सिखा के मैंने उनसे perform कराया है। तो to be very honest, ये बड़े बड़े artist को हम bread and butter के लिए सिखाते हैं, पर मेरे को सबसे ज्यादा खुशी जब इन बच्चों को और ये old age लोगों को सिखा के उनको जब stage में लाके perform करवाती हूँ। I make them perform on stage, I see to it they are well dressed in that attire and they perform on the stage. Their kids and their grandchildren come and they encourage them. That is the time when I live my dream. So
सिंधु जी मैं एक चीज पूछाऊंगा, एक 6 फुट लंबे आदमी और एक 5 फुट 7 इंच लंबे आदमी को सिखाना तो कितना टाइम लगेगा सीखने में? अरे बिल्कुल नहीं, अगर 99 इयर्स को सिखा सकती हूँ तो तुम लोग को चुटकियों में सिखा दूंगी। समझ गई माजी तुम सब ने। उंगली चा दूंगी। तो मैं ये पूछना चाहूंगा सिंधु जी आपसे कि there are a lot of ladies who come and learn from you, right? Yeah. To ek to Kathakali. Now it's a very special and a very honestly, every dance form is hard, but it has its own mannerism and it's way different than any other dance form. Kyunki yahan pe makeup aur wo dress jo hai wo kafi heavy hoti hai. To kitna time lagta hoga aapko taiyar hone mein? आपने ग्रीन रूम पहुंची है, आपने जाके अपना सामान रखा है और स्टार्ट हुए हैं? कितना? 4 घंटा। 4 घंटा एक आर्टिस्ट को रेडी होने के लिए 4 घंटा लगता है सर। दिल्ली हम लोग कभी भी शूट करते हैं तो हम लोग सुबह 7 o'clock का कॉल टाइम देते हैं ताकि वो लोग 7-7:30 तक आए, तो जाके वो लोग 11:30-12 तक रेडी हो। तो चैनल ऑलवेज कीप द मॉर्निंग स्लॉट कॉल टाइम फॉर देम। मतलब तो मैं अपने लिए 6 घंटे लेके चलूं, क्योंकि 6 फुट 4 इंच तो इतना सरफेस एरिया कवर करने के लिए काफी टाइम लग जाएगा और 10-15 लोग भी लगेंगे। मैं अभी कथकली के मेकअप कॉस्ट्यूम में मैं बहुत हिट हो गई हूँ, बट एज अ डांसर आई हैव गॉट अ लॉन्ग वे टू गो। आई हैव नॉट टोटली कंप्लीटेड इट, आई एम स्टिल अंडर द गाइडेंस ऑफ गुरु टीआरसी नायर। आई एम अ भरतनाट्यम डांसर एंड आई एम स्टिल लर्निंग फ्रॉम हिम, but it is his blessing and his support that I've come so long. Wow, that's good. So apna na life mein we are never equipped, we are always on a learning stage. I feel till my last moment I'll be learning, so I will never be a equipped artist. I cannot say that. Mere se bahut bade gurus, bahut bade dancers ye field mein hai, unke samne hum kuch bhi nahi hai. We are just representing them in front of you. So, अब इसके आगे डीआईडी के आगे जब आपने सिखाना शुरू किया उसके बाद नेक्स्ट प्लेटफॉर्म क्या था आपका? क्योंकि वहां डेफिनेटली नाम तो आपका बन गया होगा, लोग पहचानने लगेंगे, नाम से पहचानते होंगे जी सिंधु नाम की टीचर आती हैं या गुरु आती हैं, तैयार करती है, सिखाती हैं। उसके बाद व्हाट वाज नेक्स्ट इन योर लाइफ? एक्चुअली उसमें इसके बाद चैनल में मेरा एक टू बी वेरी ऑनेस्ट नाम हो गया, फ्रेम्स हो जाए, एसएल वर्ल्ड हो जाए, जो भी है, देन दे स्टार्टेड कॉलिंग मी। तो उसके बाद आई हैव डन नाउ 10 रियलिटी शोज लाइक डांस इंडिया डांस, झलक दिखला जाए, नच बल्लिए, सुपर डांसर महाराष्ट्र, नच बल्लिए, नच बल्लिए 9 भी किया था मैंने, एंड आई वर्क विद ग्रेट आर्टिस्ट। आई डन फॉर युविका एंड प्रिंस नरोला, आई डन फॉर वैभव गुगे एंड सक्षम, आई डन फॉर सनम, आई डन फॉर स्नेहा, आई डन फॉर रफ्तार अवर रैपर, आई डन फॉर पालतन एंड मिश्टी, सिद्धार्थ जाधव एंड तृप्ति, श्रद्धा एंड शाश्वती। सो आई वॉज ब्लेस्ड टू वर्क विद सच ग्रेट आर्टिस्ट, जस्ट टू बी नेक्स्ट टू देम ऑल्सो, बिकॉज दे आर रियली रियली पुट इन सो मच ऑफ एफर्ट टू बी देयर इन द टॉप 5। तो ऐसे आर्टिस्ट के बाजू में भी खड़ा रहना बोलेगा तो मेरे लिए ब्लेसिंग। बाबा रे, सच अ लॉन्ग लिस्ट एंड बिग आर्टिस्ट यू हैव वर्क्ड। 4 घंटे वेट कर लेते हैं क्या? नहीं नहीं, ये तो खाली तैयार होने का टाइम है, सीखने के लिए तो उनको एक एक हफ्ता 10-10 दिन लगता है। वो उनके भी कोरियोग्राफर्स होते हैं, मोस्टली ओमी एंड सुशील पाटिल, दे आर वेरी गुड इन डूइंग द कोरियोग्राफी सेशन नाउ। आजकल मैं कोरियोग्राफी में नहीं जाती हूँ, आजकल मैं पहले करती थी, बट नाउ आई एम मोर इन टू गेटिंग देम फॉर कथकली एंड मेकअप। पूरे बॉम्बे में हम लोग हार्डली 4-5 आर्टिस्ट है, तो आई एम वन ऑफ देम। वाओ, दैट्स ग्रेट, दैट्स uniqueness of this lady, मतलब so grounded, so humble and so honest as well, मतलब कहीं कुछ बनावटीपन नहीं लग रहा है इनकी बातों में। बोलते हैं कि मैंने मतलब कुछ होते हैं sure, but this is what we adore a lot about you ma'am. Okay, अब मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा। देखो सर, इतने सारे reality shows करे, आपका सबसे favorite reality show कौन सा रहा और सबसे favorite judge कौन सा रहा? आप तो ऐसे पूछते हो आपका फेवरेट बच्चा कौन सा है। नहीं, I, for, kids are same to same with all the reality shows.
एंड ऑल दी जस्ट बॉस मेरे को कल भी काम करना है ये मेरे को पता है यंग्स जवाब मिलेगा मेरे को यंग्स बोलेगी मेरे ब्रेड बटर पे क्यों काम हो रहे हो नहीं नहीं देखिए मैं इसको कहां लीव करता हूं सांसा मेरे को जो भी पेमेंट देता है मेरे लिए भगवान मैं अन्न देता हमारे लिए भी यही हम दोनों भी ऐसे ही हैं जो पेमेंट देगा हमें ले जाएगा उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं ओके okay, एक सवाल जी थोड़ा देखते हैं कि अगर मैम वुड लाइक टू आंसर इट कहते हैं कि रियलिटी शोज एक्चुअल में इतने रियलिटी वाले होते नहीं है कहीं ना कहीं उनमें कुछ ना कुछ झोल जरूर होता है इनसाइडर ये पकड़ा तो देखो देखो क्या होता है भले कुछ भी हो पर आप एज अ ऑडियंस आपको तो पता है ना कौन अच्छा है कौन नहीं वो बच्चे को अगर एक प्लेटफॉर्म भी मिल गया और वो इतने पब्लिक के सामने आ गया कि आज के तारीख में ना धर्मेश वाज नॉट अ विनर वाज धर्मेश अ विनर नो पर धर्मेश कहाँ निकल गया उसकी काबिलियत से निकला तो अगर तुमको एक स्क्रीन मिलता है यू मेक द बेस्ट यूज ऑफ इट यू डोंट नीड टू बी अ विनर टू अर्न यू शुड हैव योर टैलेंट क्या टैलेंट विल टेक यू अहेड आपको एक प्लेटफॉर्म तो मिल गया ना सर कौन बोलता है विनर होने से ही तुम पैसे कमाते हो दैट रियली मैटर्स वेरी वेल सेड मैम वेरी वेल सेड अच्छा आप सरोज जी से मिले लेट श्री सरोज खान जी की बड़ी नहीं आई कुडंट मीट सरोज जी आई हैव मेट रेमो सर आई हैव मेट टेरेंस सर गीता मां अहमद सर आई हैव मेट दादा मिथुन दा एंड आई हैव गॉट अ ब्लेसिंग दैट वाज फॉर द फर्स्ट सीजन इटसेल्फ और उनका जो फर्स्ट प्रोमो था डांस इंडिया डांस का जो फर्स्ट प्रोमो जिसमें वो हेलीकॉप्टर पे निकलते हैं उसमें जो कथकली का फेस है वो मेरा माइंड ब्लोइंग यार ब्लेसिंग फॉर मी एंड आई हैव गॉट हिज ब्लेसिंग सो दीज आर ऑल पीपल हुम वी लुक अहेड विद सो मच ऑफ रिस्पेक्ट बिकॉज दीज पीपल हैव क्रिएटेड दिस प्लेटफॉर्म फॉर राइट अच्छा माधुरी मैम से मिली कभी आप क्योंकि झलक दिखला जब नहीं इट्स माय आई सीन हर बट आई नेवर गॉट एन अपॉर्चुनिटी टू मीट हर तो कभी लाइफ में भगवान मौका दे तो उनके डेफिनेटली जल्दी मिलेंगे आप उनसे इंशाल्लाह जल्दी मिलेंगी अच्छा एक चीज पूछूंगा आपने इतने लोगों को सिखाया बैक स्टेज काम करा कभी खुद का टेम्पर लूज करा मतलब क्या कर रही थी देर से बता रही बच्चे थोड़ी ना ये कभी ऐसा टेम्पर लूज हुआ बाद में सॉरी बड़ा स्टार है मैंने बोल दिया नहीं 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 आई नेवर लूज माई टेम्पर आई एम वेरी सेटल्ड मे बी दैट इज द रीजन आई एम स्टिल देयर इन द मार्केट आई नो टू हैंडल द सिचुएशन मैं थोड़ा बाहर निकल जाती हूँ फिर बाद में वापस आ जाती हूँ आई रिलैक्स माई सेल्फ काउंट टिल 10 एंड आई एम बैक सही है यार नई टिप सीखी मैंने 10 तक गिनो बाहर निकल जाओ फिर वापस आ जाओ क्यों पाजी ठीक कह रहे हैं इट टेक्स जस्ट सेकंड टू स्पॉइल थिंग्स यू नो That's true. That's it just takes seconds to spoil things. There are times when artists have shown tantrums to us, but फिर बोलते हैं अरे ठीक है यार आज उनका दिन है कल हमारा होगा. Do you think जिस industry में आप हैं, there is enough respect for women and do you think कि उनको equal बराबर का दर्जा दिया जा रहा है? Of course. Actually, it's on how you stand. If you stand with dignity, no one will mess up with you. If you take it as chalta hai attitude, then it will become chalta hai. You should present yourself. It's only and only on you. Money is not everything. Your respect and your dignity matters a lot. And as I said, you cannot buy it. You have to earn it. Why do you say अगर money actually, is not everything? Then, मतलब, are you see, working? I personally feel money is not everything. Money is everything. क्योंकि जब तक पैसा नहीं होगा ना आप अपने passion को follow नहीं कर सकते हो. मैं वही ना एकदम से थोड़ा confused था. It started with नहीं कि आपने जब बोला ना कि money has to be there. One thing I'll just like to say one thing. You don't run behind money. Let money follow you. Oh, हमारे साथ भी होता भाई ये बताओ कौन सा मनी है ये
एड्रेस बताइए आप, घर जाके उसके हम जाके उसकी घंटी मार के भग लेंगे और वो हमारे पीछे भागे, हमें ये एड्रेस आज चाहिए यहाँ पे। योर ऑनर सर, लिख के ले लो, कलाकार कभी भूखा नहीं मरता। इनको कुछ खाने को दे दो। मैं बस, मैंने सिर्फ सुबह हेल्थ शेक पिया है और उसके बाद मैंने कोई 15 पर भूख लगी है। बट या आर्टिस्ट कभी भूखा नहीं रहता, यू राइट। देखिए बट उसको जानने वाले, डू यू थिंक कि आपका वो टाइम आ गया है जहां पे कि आपकी आर्ट आपसे पहले पहुंच जाती है, आपका हुनर आपसे पहले पहुंचता है? वाह, दैट्स एक्चुअली, आप जब सामने से लोग मुझे फोन करते हैं या बोलते सिंधु ना, वी नो यू, मैंने जो 25-26 साल दिए हैं इंडस्ट्री में, I've really given 26 years, I've struggled. लोगों को लगता है इसने क्या किया, there are people, अरे इसने क्या कर लिया जो इसको बुला लिया, जो ये कर रही है, but they have not seen my journey, they have not walked through my shoes. Tell us about it. I know the I would love to know about it. If you would like to share it with us, tell me all. It was really tough. It was not easy being on any platform. अरे पापा से ओके हो गया, पापा ने मेकअप भी ले दिया, अब क्या बचा है? नहीं बचा तो बहुत कुछ है, because ये industry में it's very challenging. अभी anchoring field, if you would like, please. Even in anchoring field, I am just holding on because I speak 4 languages. Now, so there are so many youngsters who have come in. Why they should give me more than 1,000 stage? I speak Malayalam, Hindi, English, Marathi. Same stage mein main switch kar sakti hu into different language. So that is my zona which still keeps me alive in this anchoring field. Yahan par you have to be instant. Jaise guest, taisa desh, paisa vesh. So it's, I have to update myself to that level. To be still alive in this market. That's so true. You know, you have been into anchoring, so you know how tough it is. Yeah, सीखने को बहुत कुछ मिलता है, सीखने को बहुत कुछ मिलता है, आता रहता है. तो आप जर्नी के बारे में बता रही थी, so how tough was it, like see there were times when people have taken advantage of our contacts. Like, हमारे साथ जुड़ते थे और हमारे साथ शोज करते थे कि इनके कॉन्टेक्ट के थ्रू हम कुछ करेंगे, और हम भी एकदम इनोसेंटली सबको मिला देते थे, कर देते थे. बट देन आई रियलाइज कि दे आर जस्ट यूजिंग अवर कॉन्टेक्ट और अवर थिंग्स. इट टुक मी टाइम टू अंडरस्टैंड कि मार्केट ऐसा भी है. हम लोग सबको बन करके ट्रस्ट करते हैं, क्योंकि हमें क्या लगता है, जैसे हम है वैसे ही आगे वाला है. बट जब तक आप ये इंडस्ट्री में धक्का नहीं खाते हो, टू बी वेरी ऑनेस्ट, बहुत बड़े बड़े धक्के खाए मैंने, एक नहीं दो तीन बार खाए, फिर मैं रियलाइज हुई नहीं, आई नीड टू बी ऑन माई सेल्फ, आई नीड टू स्टैंड एंड स्पीक फॉर माई सेल्फ. बोल दो, जब तक तुम बोलोगे नहीं ना, पीपल टेक यू फॉर ग्रांटेड. ज्यादा से ज्यादा क्या मुंहफट है बोलेगी ना, इससे ज्यादा कुछ नहीं. मैं मुंहफट हूँ और मैं बोल देती हूँ. माई बोलेगा तू एक बार बोलेगा. और जो पाजी ना थोड़े से फ्लैशबैक में चले गए, मैं समझ पा रहा हूँ. आई कैन रीड हिज आईज एंड फ्रॉम देयर आई कैन एंटर हिज माइंड टू. पाजी आ जाओ, बिकॉज़ व्हाट हैपेंस यू नो पाजी, हम लोग है ना बोलते नहीं है ना, तो लोगों को लगता है इसके साथ तो कुछ भी चलता है, इसको कुछ फर्क नहीं पड़ता है, या तो ये बेवकूफ है, इसे समझ नहीं आया. दे टेक यू फॉर ग्रांटेड. सो अभी इट्स टाइम टू टेल बॉस, इनफ इज इनफ, तू अपने रास्ते, हम अपने रास्ते, डोंट कम. ओके, सो यू आर अ कोरियोग्राफर, यू आर अ डांसर, you manage events, you have a family to look after, you have friends, how do you manage all this? Because le de ke sab kuch ek lady pe aa jata hai, you know, and to lead, to be very honest mere ko lagta hai main inhe manage nahi karti hu, ye log sab mujhe manage kar lete. Whatever time I get, I devote to them. I give full time to my family. I've got a son. He's in second year BA, doing his
He's studying in St. Xavier's, one of the top colleges in India. I've got my mom with me 2 years before I lost my husband. Oh, that's so sad. That was a stage again. But I could manage, and my friends have been a big support to me. And they have always stood with me. My community has stood with me. All the Malayali associations have stood with me. Lions Club, Rotary Club, you name it, they have. बाकायदा मेरे बाजू में 29 डेज हॉस्पिटल में खड़े हैं मेरे साथ. दैट इज व्हाट आई हैव अर्न. सुबह शाम रात कभी मेरे को अकेला नहीं छोड़ा कि कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो समवन और द अदर वाज ऑलवेज देयर इन द हॉस्पिटल. तो दैट इज द टाइम व्हेन आई रियलाइज हाउ ब्लेस्ड आई एम. आई हैव गॉन थ्रू सो मच बट गॉड हैज ब्लेस्ड मी विद सो मेनी पीपल अराउंड मी टू बी देयर फॉर मी. राइट, दैट्स द रियल लर्निंग ऑफ योर लाइफ. We're sorry to hear about that pain. Obviously, and life is like a chapter. You know, you read one chapter, you experience one chapter, and then you flip the other page. Though you can go back into it. ये कोई disk नहीं है, ये कोई flash drive नहीं है. ज़िंदगी जो है, वो एक किताब है और किताब ही रहेगी. जिस पन्ने पे जितना time है आप पढ़ते हैं और फिर उसे पलट देते हैं. तो वो एक ट्रांजिशन के बारे में बताइए. बिकॉज यू आर क्वाइट एन इंस्पिरेशन. बिकॉज सी आई नो द फीलिंग ऑफ लूजिंग अ नियर डियर वन एंड इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम एंड करेज टू एक्चुअली गेट योरसेल्फ बैक ऑनटू योर फीट. यू नो यू आर सो डेवास्टेटेड. टू बी वेरी ऑनेस्ट, इन लास्ट 10 इयर्स इट वाज अ वेरी डिफिकल्ट जर्नी फॉर मी. बिकॉज 10 इयर्स बिफोर आई लॉस्ट माय यंगर ब्रदर, ही वाज जस्ट 29 इयर्स. So I started, to be very honest with him, when he expired, I wanted to keep him alive with me. So I started a dance academy in his name. Still my academy's name is RD Academy of Dance and Performing Arts. RD stands for Ravi Dharman. That is my younger brother. And in his shop, I was my dad. So wo time I wo, then now my husband. So the chapters had taught me that nothing is predictable. It's unpredictable life. Aaj raat ko jab main soti hu, I die. Morning when I am awake, it's a new life for me. What I don't know tomorrow's chapter, what is written for me. Today is my day. God has blessed me with this day. So live to the fullest. I don't want anyone's certificate. I don't want to give anyone certificate. Mera life hai. Mere ko jis tarah jeena hai, main us tarah jeungi. And now I've become a total different Sindhu, what I was 10 years back. Or abhi jo hai, like people who will know me also, they will also say, tell, you have changed. Yes, I have changed. The time has changed me. And I'm okay with it. It has to be. Change is the only constant thing I believe in this world. Kya baat? Kya? That's very inspiring. Or... अगर हमारे व्यूज सुनते हैं या देखेंगे प्लीज हम लोग सब है ना पैसे के पीछे भाग रहे हैं या बट लाइक देयर आर सो मेनी थिंग्स कनेक्टेड टू अस, सो मेनी रिलेशन, सो मेनी बॉन्डिंग्स. इट्स वेरी डिफिकल्ट टू हैंडल एवरीथिंग यू नो. बट मेरे को लगता है वी जस्ट लीव इट टू द टाइम. If God has brought us on this earth and God has given us this beautiful life, just live with it the way it is. Jo hona hai, hoga hi. Aap kal ko apna destiny nahi change kar sakte ho. So why fight with it? Just live with it. My goodness. Kabhi Sindhu ko laga hai ki wo thaki hai, ya kabhi aisa laga hai ki main, this is the end of the road, ya... Yes. Shayad... मेरे को ऐसा लगा कि मेरे लाइफ में क्या हो गया, क्योंकि व्हेन माय ब्रदर वेंट आई वाज वेरी अटैच्ड टू हिम. तो फर्स्ट टाइम आई फेल्ट कि एवरीथिंग इज गॉन बिकॉज वी वर वेरी क्लोज. ही वाज 4 इयर्स यंगर टू मी. मींस आज भी आई एम नॉट एबल टू एक्सेप्ट द फैक्ट दैट ही इज नॉट विद मी. तो आई ऑलवेज वॉन्टेड टू कीप हिम अलाइव. एंड इन दैट जर्नी आई जस्ट स्टार्टेड वर्किंग एंड वर्किंग एंड वर्किंग. टू बी वेरी ऑनेस्ट, आई वर्क टू रन माई फैमिली, बट समवेयर नेम एंड फेम फॉलोड मी. इट वॉज नॉट वॉट आई वेंट फॉर. आई वेंट फॉर मनी, वेरी ऑनेस्टली. फ्रॉम मॉर्निंग 9 टू 9:11 आई यूज्ड टू वर्क विदाउट एनी ब्रेक.
3-3 सेशंस, 9 to 5:30 ऑफिस करती थी, फिर 7 to 11 में एंकरिंग करती थी, जिस दिन इवेंट नहीं होता था उस दिन डांस क्लासेस लेती थी, कुछ ना कुछ करते रहती थी, क्योंकि मेरे को जो भी मेरा बैकलॉग था वो क्लियर करने के लिए मैं ये उतरी थी. बट समवेयर आई अर्न दैट रेस्पेक्ट एज एन आर्टिस्ट, एज अ पर्सन, एंड आई वॉज ब्लेस्ड विद इट. बट जब ये अभी 2020 मार्च में, मार्च 9th अभी जो आ रहा है, माई हस्बैंड एक्सपायर. So now it is 2 years. So after that, I actually lost my job. I was at home for 11 months without any job, without events, without any money. There were, to be very honest, I went down to a level where our Malayali Association bought food and they dropped ration at my house. Means main wo level tak gir gayi 2020 mein. Tab mere ko laga, are mera drop isse se ekdam niche gir gaya. But I felt ki I've got 2 options. Either I can live with sympathy or I can emerge into a different individual in all. Well, I don't want to live in sympathy. Kyunki main sympathy mein kitne din rahungi? 2 din, 4 din, 1 saal, 2 saal, 10 saal. But I felt ki I need to come out. And udhar se jo maine second gear liya hai, that is a rebirth of sympathy. Wow. What? I love it the way so passionately you tell us. I mean, it's such an inspiration, you know. It comes from you. All those things you say, if you remember, why don't you write them down? Because they could be a good source of inspiration and inspirational quotes, actually, that could, you know, help a lot of us people around in this world. Especially mycology ki team mein, yeah, it's so so brilliant. So ab ye panna palat gaya. Haan, ye chapter bhi khatam. Ek chulbuli sindhu fir dari hui kyunki papa ji ko pata lag gaya. Se fir apne aap ko dhoondti hui sindhu, zindagi se ladti sindhu, अब सिंधु कहाँ जाने की तैयारी में है? अब सिंधु पूरे गियर में, अब जिधर गाड़ी चलो गाड़ी उधर निकल जाए. अरे क्या? Anytime. That is so brilliant. मिंका पाजी का गाना सुन लिया है. Before I take off, मैं पूरा gratitude मेरे जितने भी friend हैं, जितने भी समाज के members हैं, जितने भी मेरे साथ connected लोग हैं, जो भी आज तक मेरे साथ मुझको विश्वास करके, मेरे को ब्लेस करके मेरे साथ रहे हैं, उनको देना चाहती हूँ, क्योंकि उनके बिना सिंधु कुछ भी नहीं है. वो नहीं होते तो सिंधु भी नहीं होते. वो कितने, आई कैन नॉट इवन काउंट, उतने लोग हैं जिसको मैं थैंक यू बोलते बोलते कम पड़ जाऊं. चलो, कुछ तो जिंदगी के समय के अनुसार चले गए, कुछ ऐसे कॉन्टेक्ट होते हैं या कभी सिंधु ने उन्हें छोड़ा है या वो आपको छोड़कर गए हैं, कभी ऐसा हुआ है? Yes, हुआ है. मैंने जैसे बोला है, there were many people who connected to my life, और फिर उनको लगा कि they need to grow fast, और मेरे साथ शायद slow grow हो रहा है, because मैं आर्ट को बेचती नहीं हूँ. I don't like selling art. मैं I try to give the best possible from me to the artist. कि मेरे थ्रू अगर कोई आर्टिस्ट किधर जा रहा है तो मेरे से जो बन पड़ता है वो मान तो भी मैं दूं, एटलीस्ट उनसे पैसे नहीं लूं, बट पीपल वांटेड टू अर्न इन दिस फील्ड, तो वो ज्यादा तेजी से निकलना चाहते थे, तो मैं बोला भाई तू अपने तेजी से निकल जा, मैं स्लोली स्लोली, मैं अपने रास्ते में स्लोली स्लोली चलती हूं. एनी रिग्रेट्स? एनी रिग्रेट्स ऑफ दोस पीपल लीविंग? नॉट एट ऑल. नॉट एट. एनी मैसेज फॉर देम? नहीं नहीं, तू खुश अपने रास्ते, मैं खुश अपने रास्ते. No regret, sir. बिंदास है, मैं झुकेगा नहीं, चलने दो. अरे कल किसने देखा है, आज को जियो. मैं जब कल का परवाह ही नहीं करती तो फिर रिग्रेट की क्या बात है? मैंने उनपे ट्रस्ट कर लिया. God wanted me to be part of their journey till that time, or they to be part of my journey till that time. ठीक है, they were there. After that, they had to move on. It's fine. वो चल, गाड़ी चलती रहती है, ट्रेन. कोई एक स्टेशन में चढ़ जाता है, थोड़ी देर पास बैठता है, फिर उतर जाता है, फिर कोई और चढ़ता है, कोई और उतरता है, कोई लास्ट जर्नी तक रहता है. बात तो पते की कही है जी,
मोहतरमा बहुत ही एक्सपीरियंस है, तजुर्बेकार है, बहुत ही ज्यादा एक्सपीरियंस है भाई. ओके, व्हाट इज द लॉन्गेस्ट शो दैट यू हैव डन इन डांसिंग कथकली? लॉन्गेस्ट शो मींस दिस ओनली मींस फ्रॉम लास्ट 10 इयर्स आई एम स्टिल देयर इन दिस फील्ड इवन दिस मोमेंट. तो उस आई एम देयर आई एम बोर्न एज अ आर्टिस्ट. इससे बड़ी बात क्या चाहिए आपको, इससे बड़ा लॉन्ग पीटी कुछ भी नहीं है. क्या होता है ना, बहुत ब्लेस्ड सोल होते हैं जो आर्टिस्ट के रूप में जन्म लेते हैं. देयर इज अ आर्टिस्ट हिडन इन एवरीवन. ये बैठे सामने एक और बड़े आर्टिस्ट. हां, देयर इज अ आर्टिस्ट हिडन इन एवरीवन. इट्स ओनली हाउ मेनी पीपल टेक दैट वन स्टेप अहेड ऑफ कमिंग एंड शोइंग themselves. Some are very good at singing, some are very good at talking. जैसे मैं बोलती बहुत हूँ. बट एक मौका ऐसा आया कि मेरे को स्टेज में गाना पड़ा. दैट इज 2020 फर्स्ट ऑफ जनवरी. अनुराधा पौडवाल जी का प्रोग्राम था वाशी में, वेर आई वॉज इन कोपरकेंडे, वेर आई वॉज एंकरिंग एंड नो वन एल्स वॉज अलाउड ऑन द स्टेज एंड शी एंड हर तभी हिज सन वॉज ऑल्सो हर सन वॉज ऑल्सो देयर एंड शी टोल्ड मी बस इधर. सो आई डिडंट अंडरस्टैंड, सिट डाउन विद मी एंड शी मेड मी सिंग कोरस विद हर. सो दैट वॉज द फर्स्ट टाइम इन माई लाइफ आई एवर सैंग. आई एम अ बाथरूम सिंगर, बट अगर मौका मिला भी तो मुझे अनुराधा जी के साथ मिला. My goodness, blessing sir, blessing ना सीधा अनुराधा पौडवाल जी. और कौन सा गाना गाना गाया था आपने? नहीं, ऐसे तो काफी भजन जी थे. अच्छा, भजन जी. प्लीज डोंट. नहीं, मैं नहीं कहूंगा, इतनी जहमत नहीं दूंगा. मैं वही सोच रहा था कौन सा था भजन और कौन सा भजन था मैम. आप उनके साथ ही कृपया उस भजन पर नहीं कुछ प्रकाश डालें. नहीं, देखो ऑनलाइन लोग सुन रहे हैं, मंगाना चाहते हो एक तो मुश्किल से. नहीं, ऐसा नहीं, मैं तो सिर्फ पूछ रहा था कि भजन का नाम कुछ होगा. नाम में भी काफी भजन से. इट वॉज अ वन एंड अ हाफ टू आवर्स प्रोग्राम. ओ, आपने डेढ़ घंटा गाया उनके साथ बैठ के? अरे वाह, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है. Okay. आपका कोई फेवरेट भजन है वैसे? कोई कौन सा वाला है? नहीं प्लीज. मैं तो केवल प्रश्न कर रहा था. भजन तो ऊपर वाले के साथ लीन होने का एक माध्यम है. तो आपका वैसे फेवरेट भजन है कौन सा? आई एम जस्ट इनक्विजिटिव. ये मत कहो खुदा से. हमने नहीं सुना, प्लीज सुना दीजिए थोड़ा सा. मैं वही कह रहा था कि थोड़ा कुछ सुनाइए तो सही. हाँ. हमें समझ में तो आए. देखिए, हम नॉर्थ में रहते हैं तो यहाँ का एक स्पिरिचुअल सिस्टम और जो प्लेलिस्ट है भजन की वो थोड़ी डिफरेंट होती है. सुनाइए ना प्लीज. हिंदू जी दो ही लाइन है. ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, ये मत कहो खुदा से मेरी मुश्किलें बड़ी हैं, मुश्किलों से कह दो मेरा खुदा बड़ा है. क्या बात है, क्या बात है, बहुत वी आर ब्लेस्ड. सुर और ताल और लय और ये सब जो है वो एक दुनियावी चीजें हैं. जिस फीलिंग और पैशन से आपने अभी इसको रेंडर किया है, आई थिंक दैट सेज इट ऑल. कोई जरूरी नहीं मेरे को अगर सुर में ही सुनना है या मैं अगर एक्सपेक्ट करूं सुर, तो शायद मैं बहुत ज्यादा सेल्फिश हूं. आप समझिए इस बात को. बट जब आपने ये गाया है और हमारे कानों तक ये पहुंचा है, इट वॉज लाइक अ ब्लेसिंग टू अस. आप समझिए इस बात को. ओके, फेवरेट बॉलीवुड सॉन्ग तो बताइए ना. बॉलीवुड सॉन्ग में कुछ इंटरेस्ट नहीं है.
तो कथकली जो है वो आपके ट्रेडिशनल म्यूजिक पे आप करती हैं, राइट? रियलिटी शोज तो कोई भी गाने पे कथकली करवा देते हैं, तो दैट इज अ, तो मैं बोलती हूँ भाई मुझे माफ कर दो क्योंकि हमारे गुरुज हमें फिर बैन कर देंगे इंडस्ट्री से. दैट इज वन ऑफ द मेजर रीजंस आई हैव स्टॉप द कोरियोग्राफी फॉर द चैनल्स बिकॉज़ वी हैव आवर गुरुज डोंट लाइक इट एंड वी डोंट डू एनीथिंग व्हाट दे डोंट लाइक. Who's your favorite person in the world? My mother Teresa was one of very very close to me because she lived a selfless life for the people. अरे हम आपको वोट नहीं दे रहे हैं सिंधू जी, आपकी जिंदगी में आपका सबसे प्रिय जन कौन है? ऐसे कोई ऐसे पर्टिकुलर नहीं है, चेंज होता रहता है वक्तों के साथ. ओके, आई थॉट यू वुड से अम्मा जी ताकि वो हमें आशीर्वाद देंगे. देखा बेटा है, बोला है, बोला बेटा बोला. हम तो सबके साथ है. मैं तो बीजेपी का भी एंकरिंग करती हूँ, एनसीपी का भी करती हूँ, कांग्रेस का भी करती हूँ, तो मेरे लिए तो सब के साथ रहना पड़ता है. इनका फॉर्मूला आपके हिसाब से इन सब में से सबसे फ्रॉड पार्टी कौन सी है? नहीं, मेरे को कुछ सुनाई नहीं दिया. ये सबको एक नजर से देखती है. आपकी फेवरेट पार्टी कौन सी है? कुछ सुनाई नहीं दे रहा, शायद कनेक्शन में कुछ प्रॉब्लम है. पंजाब में आपको लगता कौन सी सरकार आएगी? मैं फॉलो नहीं करती. आपकी सबसे फेवरेट लेडी पॉलिटिकल पॉलिटिशियन कौन सी है? शायद रेंज कट हो रहा है सर, किधर आगे बढ़ते हैं. मैं आंसर इन्हीं की तरफ से आपके लिए 1.5 लाख का एक चेक है मेरे पास, वो मुझे पास ऑन करना था. आप जानना नहीं चाहेंगी कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी से ये आया है आपके डांस फंड के लिए? ओके, एज अ लेडी जब आप इस इंडस्ट्री में, अब चलो हो गया, अभी आपको लगता है कि वो दर्जा है जहां पे आप किसी का कॉलर पकड़ के कह सकती कि तू ये गलत कर रहा है, इसको ऐसे करें? मेरा तो जब दर्जा नहीं भी था ना, तभी भी मैं कॉलर पकड़ के बोलती थी भाई तू जो कर रहा है गलत कर रहा है. यस, आई एम व्हाट आई एम एंड आई डोंट नीड टू बेंड इन फ्रंट ऑफ इट. ओके, बिकॉज़ व्हेन आई एम ट्रू टू मायसेल्फ मेरे को आगे देखने की जरूरत ही नहीं है ना, बोल देती हूँ मैं. ब्रिलियंट, ब्रिलियंट, वेरी गुड. Very good. Strong lady, strong-headed since beginning, yeah. No matter what. Janne ne waap. Right. अब मैं आपसे एक थोड़ा सा करीबी सवाल पूछूंगा आपसे. देखिए, आप इतना ट्रैवल करती हैं और हमारे साथ जो पाजी हैं, और जो पाजी एक बहुत ही रिनाउंड शेफ है, सीरियसली. He is such a wonderful cook. And सिंधु को कौन सा खाना खाना और बनाना पसंद है? I love prawns. And crab. Non-veg. बहुत पसंद है. खाना कभी संगीत लगा है आपकी कानों को तो आप वो गा रही हैं इस समय पर? चलती रहिए, मैं सुनता रहूं. चलिए, और बनाने में क्या पसंद है आपको ज्यादातर? जो चीज खाने में पसंद है वही बनाने में पसंद है. तो मतलब इनका जो है हिसाब क्लियर है, जो मेरी पसंद वही तुम्हारी पसंद, बंदूक खा लो. बना तो सब लेती हूँ, बट जो मेरे को पसंद है वो ज्यादा प्यार से बनाती हूँ. क्या बात है, चलिए, दैट्स ग्रेट. इसके बारे में भी और डिटेल में बात करेंगे, बट अब एक और थोड़ा सा आपके प्रोफेशनल लाइफ से जुड़ा सवाल, क्योंकि ज्यादा पर्सनल नहीं हो सकता ऑनलाइन, बट यस वी कैन टॉक अबाउट इट. घुंगरू, हाउ इट ओरिजिनेटेड, इसका जन्म कैसे हुआ? घुंगरू का कॉन्सेप्ट आइडिया कहाँ से आया आपके पास और इसको आपने एग्जीक्यूट कैसे किया? To be very honest, Ankur Balal is a college friend of mine. Means college time pe we used to represent inter college as a dancing pair. Hmm. Aaj Ankur Balal is one of the biggest Odissi and Kathak dancer in India. If you know Bombay mein to uska bahut, you name it, Bharatnatyam bolo, Kathak bolo ya Odissi bolo, he is very famous with it. So he used to always tell me, Sindhu, tu event mein reh gayi, anchoring mein reh gayi, let people know the artist Sindhu in you. Tu kab ghungru pehen rahi hai, tu kab ghungru pehen rahi hai. So main usko bolti thi, yaar yaar abhi wapas ghungru pehenna after so many years is a big task.
तो वो जो बार बार मेरे को बोलता था तू कब घुंघरू पहन रही है, घुंघरू पहन रही है, बोले मैं घुंघरू पहनू नहीं पहनू, मैं घुंघरू जरूर उतारूंगी जहां पर बाकी लोग घुंघरू पहन के मेरे शो में परफॉर्म करेंगे. तो दैट इज हाउ घुंघरू वॉज बॉर्न. क्या बात है, मतलब कहां से कहां बात जुड़ी. आप सोचिए ना, ताल्लुकात. मैं तो स्टेज में भी जब मैंने वो शो किया तो मैं फर्स्ट अंकुर को बुलाया, लाइटिंग प्रोग्राम में माय फर्स्ट डांस गुरु एंड ऑल दी गुरुज फ्रॉम डिफरेंट भरतनाट्यम, कथकली, मोहिनीअट्टम, ये अपना ओडिसी, ऑल मणिपुरी, ऑल गुरुज हैड कम एंड दे इनॉग्रेटेड माय लेकिन आपने 450 से ज्यादा डांसर्स एक साथ एक प्लेटफॉर्म पे, विच इज अ बिग अचीवमेंट इन इटसेल्फ, वो भी एट वन गो, मतलब बैकवर्क चलने दिया, ये सब कैसे हुआ, ये थोड़ा सा हम जानना चाहते हैं. How you got this wider perspective of an event? See, I wanted to give each and every art the same platform and same respect. So 2 o'clock to 4 o'clock, मेरा only classical session. Okay. All type of classical session, भरतनाट्यम, छाउ डांस, मणिपुरी, कथक, भरतनाट्यम, कुचिपुड़ी, all forms were presented. 4 o'clock to 6 o'clock only Indian folk and 6 o'clock to 8 o'clock only Western. So I gave respect to every, means mere liye har ek dance from utna hi respectful hai. Let it be a belly dance, let it be a classical dance, let it be a Indian folk dance. So all bringing all thing under one roof was very difficult task for me. Yes. I had good artists who loved me and who support me and they stood with me. I had the best artists, Ankur Balal, Nidhi Prabhu, Ankit Pahadi, Jayashree Ma'am, Isha Wilford, you name it and they were there for me. There are many artists, if I go on telling, sabka naam lete lete raat ho jayegi, but I'm thankful to each and every Gumru artist for making it happen. Aur maine ek cheez Jayashree Ma'am ne mere ko sikhaya ki program ke beech mein aapko koi bhi break nahi dena hai. तो 2 बजे से 4 बजे तक भले वो कोई भी वीआईपी हो, नो वन वर एंटरटेन्ड ऑन द स्टेज. आई हैड मोर देन 150 गेस्ट, आई हैड केप्ट अ डिफरेंट चेकर बोर्ड ऑन द सेम टाइम द इवेंट वाज गोइंग ऑन. वो चेकर बोर्ड पे मैं वो आर्टिस्ट को फेलिसिटेट किया, गिविंग फुल रेस्पेक्ट बिकॉज दे हैव गिवन देयर प्रेशियस टाइम टू मी. और जैसे ब्रेक होता था इनको मैं स्टेज पे लेके आती थी सबके सामने एंड माई अगेन माई प्रोग्राम यूज टू गो ऑन. नहीं तो 150 गेस्ट को अटेंड करना और 50 ग्रुप्स को परफॉर्म करना एक दिन में वाज नॉट एट ऑल इजी. 9 o'clock शार्प माय इवेंट वाज क्लोज्ड, 2 बजे से 9 बजे. मतलब सर समझ रहे हो, मतलब टाइम मैनेजमेंट, मतलब घड़ी भी इनके हिसाब से चल रही थी, लोग भी इनके हिसाब से चल रहे थे, प्लानिंग भी इनकी चल रही थी और बोल भी ये रही थी और सबको मैनेज भी कर रही थी. मतलब हर जगह है मोहरत, मतलब मानना पड़ेगा. बहुत प्राउडली बोलती हूँ, दिस शो वॉज माई वन मैन शो, A to Z. एग्जीक्यूशन से लेके जो भी स्पॉन्सरशिप पार्टनर सिस्टम में लेके आना और उसको एग्जीक्यूट करना और सारे आर्टिस्ट को उतना ही मान देना. हर एक ग्रुप को मैंने घुंघरू का ट्रॉफी, एक घुंघरू का सेट और सब आर्टिस्ट को सर्टिफिकेट दिया. ग्रुप्स गॉट घुंघरू ट्रॉफी एंड प्योर घुंघरू का सेट बिकॉज माय नेम वाज घुंघरू एंड हर आर्टिस्ट को सर्टिफिकेट दिया. दैट्स व्हाट आई कुड डू फॉर देम. मानना पड़ेगा, सलाम है. आर्टिस्ट एसोसिएशन शिमला वाज एसोसिएटेड मी, इसका जो बॉलीवुड का जो यूनियन है आर्टिस्ट लोगों का, दे वर एसोसिएटेड मी विद मी, आर्टिस्ट हब वाज एसोसिएटेड फॉर दिस. माय गॉड, सो हैड बिग नेम्स सपोर्टिंग द आर्टिस्ट. नमन है आपको, नमन है आपकी इस मेहनत के श्रम को, इस परिश्रम को. और मैं क्या कहूँ, क्या कुछ नहीं है हिंदी में जो शब्द मैं आपके लिए बोलना चाहूंगा इसमें. मतलब इतना बड़ा इवेंट अपने आप सिंगल हैंडेडली मैनेज करना, ऑर्गेनाइज करना अपने में बहुत अद्भुत, अविश्वसनीय है. आइए इसके बारे में. बट द बेस्ट पार्ट ऑफ द इवेंट व्हाट आई लाइक्ड वाज कि आपने सबको सर्टिफिकेट तो दिया ही दिया लेकिन साथ में घुंघरू दिए. एक आर्टिस्ट के लिए इससे बड़ा मान नहीं हो सकता कि उसको घुंघरू मिले, वो भी किसी ऐसी शख्सियत से जो अपने आप में प्रसिद्ध है, विख्यात है, अपनी कला में निपुण है. तो अब हम दोनों को घुंघरू सर्टिफिकेट कब मिलने वाले हैं फॉर होस्टिंग अ शो फॉर यू?
आपका एड्रेस भेज दो, पहुंच जाएगा. दिस ईयर इन GoPro यू बोथ आर गोइंग टू बी देयर. यस आई प्रॉमिस यू. ओके. In fact, complete Mycology team is there in support of you. Don't worry about it. We are there with you. Thank you so much. It means a lot. हाँ जी भाई, और की पूछना है? पूछो. हुन ता रंग जम गया है. डिनर में क्या बनाया है? अभी आप मेरे को फ्री करोगे तो जाके कुछ बनाओ. ओके. नहीं तो सैंडविच में दिन निकालना पड़ेगा. अच्छा, एक थोड़ा सा टेढ़ा सा सवाल है, आया दिमाग में. आप म्यूजिक, डांस, स्टेज, इवेंट्स, एंकरिंग, आर्टिस्ट, इन सब चीजों, ये मनी इन्वेस्टमेंट, फाइनेंस मैनेजमेंट कहाँ से? मतलब मनी है इस देखने के बाद दिमाग में आया, या जरिया था वो समय जो टफ टाइम था उसमें सर्वाइव करने का? कैसे हुआ, कैसे ये चीज? आई फर्स्ट गॉट एन एंट्री विद टाटा शेयर रजिस्ट्री इन 1997. तो टाटा शेयर रजिस्ट्री में सीखने को मिला. एंड उसके बाद आई वर्क्ड इन दीनदयाल बियानी स्टॉक ब्रोकर, जो रिंग मार्केट होता था, दलाल स्ट्रीट, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज. यस यस यस. मेरा क्लियरिंग जो फिजिकल मार्केट होता था उसमें मैंने काम किया है. उसके बाद मेरे को कार्वी स्टॉक ब्रोकिंग में, कार्वी कंसल्टेंट्स था जो उसका नाम फिर कार्वी स्टॉक ब्रोकिंग हुआ, वहां मैं 16 ईयर्स काम कर चुकी हूँ इन टू द रजिस्ट्री, डीमैट बैंकिंग एंड नेम इट इन ऑल डिपार्टमेंट्स. After that, I was with Anand Rathi for 5 years, and now I've got my own franchisee with Nirmal Bang. So I'm also working with Sudha Stocks, जहाँ पर उनके clients को I am nurturing. So this journey, जो knowledge मेरे को मिला है, मैं सोचा कि why I leave that knowledge. मैंने इतना साल दिया है मैंने, and that has been my bread and butter. So I have to do justice to that also. So I kept that on because वो था बोल के मैं ये कर पाई. If that was not there, I couldn't have lived my passion. So both balancing passion and profession is very important. That is what where I learned time management, giving equal respect and time to both. When I'm in office, I'm only in office. Then I don't entertain anything else. And now when I am in event, I'm only in event. फिर मैं पैसा और accounts और calculation नहीं सोचती. जो होना है वो. फिर मैं office का phone भी नहीं attend करना चाहती. बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी के बारे में आपका क्या विचार? गवर्नमेंट जिस दिन राज करेगी उस दिन आप मेरे को पूछना. अभी तो मेरे को उससे दूर ही रखो. आई डोंट, आई एम नॉट इनटू इट. आई डोंट सजेस्ट आल्सो. जो चीज हाथ जलाने वाली होती है सर, ऐसा है तो कुएं में आप जाके खुद उड़ी मार लो, मेरे को मत पूछो. मैडम कहते हैं मेडिटेशन के बारे में आपका क्या ख्याल? बहुत जरूरी है पर मैं करती नहीं हूँ क्योंकि मैंने एक मिनट चंचल बैठ नहीं सकती. 2 मिनट भी बैठूंगी तो दिमाग में कुछ ना कुछ चलता रहेगा. तो मैं मेडिटेशन में बहुत पुअर हूँ. जो सच्चाई है वही है सर, बैठूंगी ना ऐसा. Another interesting observation, कई बार मैं बहुत सारे आर्टिस्ट से पूछता हूँ, जितने भी लोग माइक का इस्तेमाल करते हैं और मल्टीफैसेटेड होते हैं, मेरे हिसाब से व्हेन यू शट योरसेल्फ ऑफ एंड यू आर कॉन्सेंट्रेटिंग ऑन certain one direction, क्या इसे meditation नहीं कहते? अभी मुझे नहीं पता क्योंकि मुझे personally लगता है meditation means going into yourself. You need to be within yourself and give yourself a time, जो मैं actually नहीं दे पाती. मैं 2 मिनट से ज्यादा किधर बैठ ही नहीं पाती हूँ. एकदम हलचल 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 बचती है मेरे में. Even in bad phase of time, I couldn't keep myself closed. बहुत एनर्जी है सर, बहुत एनर्जी है ऊपर ने, मतलब एनर्जी भर भर के दी है. बेटा तुमने ही सब करना है, तुमने ही सबका उद्धार करना है. दूसरी रेमोट से तुमने ही बनना है. Many things are running behind your mind. You are not able to meditate. For that, you need to be relaxed. You need to give yourself, which I am not able to. Very, very honestly. Maybe जो बात जो पाजी कह रहे हैं मैं उससे 100% agree करता हूँ. आप जो करती हैं, जिसमें आप मंत्र मुग्ध होके एकाग्र होके काम करते, शायद वही meditation है. वो जो पाजी कहना चाह रहे कि अगर मैं ये कर रही हूँ तो यही कर रही हूँ. That is meditation as well. What I believe in. वो मेरी श्रद्धा है, वो काम की तरफ वाली श्रद्धा है, वो मेरी meditation नहीं है. I certainly believe so. मतलब meditation क्या है कि आप किसी एक चीज पे एकाग्र होके एक केंद्र होके से सोच रहे हैं, उसी के बारे में कार्य करें, उसी पे कार्य करें, उसके साथ कार्य करें. I think meditation means this to us. I've never looked at it in that
शादी इसलिए आपको जरूरत नहीं पड़ी मेडिटेशन की, आप बहुत फोकस होकर काम करती है। अब मैं आपसे ना आर्टिस्टों वाले सवाल पूछूंगा, थोड़े से क्रैंकी से होंगे, यंकी से होंगे, बट बहुत मायने रखते हैं। आपको कितना इस चीज से वाकिफ रखती हैं, आप इसी से सहमत होंगी कि आपके सिर पे किसी का हाथ होना चाहिए ग्रो करने के लिए टुवर्ड्स द हाइट एंड द राइट डायरेक्शन, इन द राइट डायरेक्शन? देखो, हाथ तो चाहिए। इफ यू हैव अ सपोर्ट देन इट बिकम्स इजी, बट इफ यू हैव अ पैशन विद इन योरसेल्फ तो फिर यू कैन गो बाय योरसेल्फ आल्सो। आप किसी के लिए दूसरा हाथ बन जाते हैं। जब आप अपने बलबूते पे खड़े रहते हो ना, देन योर हैंड बिकम्स अ ब्लॉट फॉर मेनी अदर पीपल। राइट, व्हेन वी जस्ट फोकस ऑन द हैंड व्हाट इज ऑन आवर हेड, तो हम एक लेवल तक ही उनको फॉलो कर पाते हैं और अपनी ग्रोथ उतनी ही रहती है। बट जब हम अपने आप को ओपन कर देते हैं टू ऑल, देन यू आर एबल टू ग्रो मोर एंड यू आर एबल टू सपोर्ट अदर पीपल हु वांट सपोर्ट। बट मैं उनके लिए भी बोलती हूँ कि आप हम तक सीमित मत रहो, अपने आप से आगे बढ़ो। वी आर जस्ट, मैं कभी जजिंग के लिए भी जाती हूँ ना, मैं क्लियर बोलती हूँ आई एम नो वन टू जज यू। मैं यहाँ जज के लिए नहीं आई हूँ, मैं सिर्फ एक मार्गदर्शक हूँ। आई एम जस्ट हियर टू गाइड यू व्हाट यू हैव डन रॉन्ग और राइट और व्हाट यू कैन डू बेटर, कि इसके बदले तुम ये करते तो और अच्छा होता, तुमने जो किया अच्छा है पर ये करते तो और अच्छा होता बोलने के लिए मैं यहाँ बैठी हूँ। आई हैव गॉट नो राइट टू जज यू। जो पाजी, हमारा नेता कैसा हो, सिंधु नायर जैसा हो, हमारा नेता कैसा हो, सिंधु नायर जैसा हो। तो वो चेक भिजवाना था पार्टी की तरफ से, आप गेस करें पार्टी का नाम, अपनी फेवरेट पार्टी का नाम, और हम आपको वो चेक जरूर भिजवाएंगे। कहें तो आरटीजीएस भी कर देंगे, ऐसी कोई असमंजस की स्थिति नहीं है। राइट, मेरे को लगता है आपकी पसंद की सरकार आएगी, आईटीश की सरकार आएगी। हाँ, राइट सर, क्या बात है। देखो, दिल खिले गुलशन, गुलशन कमल कहीं भी खिल सकता है, बस एक हाथ का सहारा चाहिए। चलिए, अगला सवाल सिंधु जी। असमंजस में पड़ गई दोनों, क्या कर रहे हैं? मैं सोच रही थी और भी पार्टीज है ऐसे। राइट, अगला सवाल, आप बीइंग अ फीमेल और वी बीइंग द मेल, राइट, आर्टिस्ट कम्युनिटी में कई बार आपको डिस्क्रिमिनेशन महसूस होता है कि मेल फीमेल के बीच में डिस्क्रिमिनेशन किया जाता है, कि फीमेल्स को ज्यादा तवज्जो दी जाती है इन कंपैरिजन टू मेल, स्पेशली इन टर्म्स ऑफ एंकरिंग, क्योंकि हम दोनों एंकर्स हैं, तो उसमें होता है ना कि यार फीमेल एंकर्स को ज्यादा प्रेफरेंस मिलती है, ज्यादा शोज मिलते हैं। आपने कभी ऐसा फील किया? नहीं, नहीं किया। नहीं। क्योंकि क्या है ना, अगर वो स्टेज मेरे लिए है तो मेरे लिए, अगर वो स्टेज में मेरा नाम ही नहीं लिखा है तो मैं क्यों वो स्टेज के लिए रहूं? एवरीवन हैज गॉट योर ओन टैलेंट, यू हैव गॉट योर ओन टैलेंट, आई हैव गॉट माय ओन टैलेंट, दैट्स व्हाई आई एम हियर, दैट्स व्हाई यू आर देयर। नो वन कैन टेक एनीवनस वर्क। तो वो हम ना अपने आप को तसल्ली देते हैं कि नहीं यार, फीमेल को ज्यादा सपोर्ट मिल गया इसके लिए मेरे को वो स्टेज नहीं मिला, या मेरे को लगता है नहीं दैट इज अ मेल डोमिनेंट प्लेस, दैट्स व्हाई आई एम नॉट गेटिंग एन प्लेटफॉर्म। नो, दैट स्टेज वाज नॉट मेंट फॉर मी। राइट, अगला सवाल आपसे पूछूंगा मैं, कि कई बार होता है ना कि कोई आपको जैसे कोई इवेंट मिलता है, ऑफर किया जाता है कि सिंधु ये डेट है, इन पे ये आपने इवेंट होस्ट करना है या यहाँ आपने कोरियोग्राफी करनी है, सडनली यू कम टू नो कि वो काम किसी और को डाइवर्ट कर दिया गया, और पता लगता है कि उसके पीछे कुछ ना कुछ इंटरनल रीजंस हैं कि उस जिसको काम देंगे उसने कुछ गेम प्ले करा है, या फिर जो ऑर्गेनाइजर है या जिसने काम देना वो कुछ बायस्ड है, या आपको लगा पैसा कम दिया गया इसलिए उसने काम उठा लिया, कभी ऐसी सिचुएशन फेस हुई है? पहला ये सिचुएशन तो काफी आती है मार्केट में, दैट्स नथिंग न्यू, कि जो इवेंट मेरे पास आया वो इवेंट में किसी और ने कम कोट करके अपना काम कर लिया, या अपने दोस्त लोग कभी कभी बाहर अप्रोच करते हैं, अरे उसके बदले मुझे दे दो मैं करूंगी। एक मिनट रुकना, एक सेकंड, जो पाजी कैमरे च देखना जरा तुसी, हाँ आप बोलो सिंधु जी, आप, मैं इनको देखते हुए सुनूंगा ये बात।
नहीं मेरे साथ टू बी वेरी ऑनेस्ट अब भी ये मन भी हुआ है कि एक इवेंट आया मेरे पास एंड आई हैव ऑलरेडी स्पोकन अबाउट इट एवरीथिंग वाज फाइनलाइज्ड और बाद में मेरे को मालूम पड़ता कि मेरी एक दोस्त उधर अप्रोच करती है अरे यार उसको मत दो इवेंट मैं कर लूंगी ऑन अ गुड रेट एटलीस्ट मेरे को एक मौका दो दिस हैपेंस बट इट्स फाइन यार एवरीवन वांट्स टू विन देयर ब्रेड एंड बटर जो ये शख्सियत हमारे साथ बैठी हुई ना ये दिल के इतने साफ इतने क्या बोलूं मैं सर लंगर ऐसे मिल रहा है मैं ऐसे जितना इनको मैं जानता हूँ और जान पाया हूँ पिछले कुछ दिनों में या कुछ महीनों में जिनसे इन मुलाकात मेरी बढ़ गई है जितने साफ दिल के इंसान और आर्टिस्ट ये है ना और जितना इस चीज को उन्होंने फेस किया है और फिर भी उस मुकाम पे बने ना hats off to this man आज भी इनके साथ जब भी मिलता हूँ कभी किसी की बुराई नहीं करेंगे ना कहते यार मेरा ऐसा हो गया but हाँ learnings he share with us lot of experience this gentleman has और मैं seriously किसी ने इनसे भी बातचीत करूंगा इंटरव्यू तो नहीं ले सकता इनका बट इनसे बातचीत जरूर करूंगा ये सौभाग्य जल्दी मेरे को शायद प्राप्त होगा मैं जो पाजी से भी ऐसे बातचीत करना चाहूंगा राइट अगला सवाल मेरा आपसे आपको कोई बहुत बड़ा और वाइब्रेंट इवेंट मिला हो कि आपके जॉनर से बाहर हो हर किसी को पता नहीं क्योंकि कोई शादियां ज्यादा अच्छे से होस्ट कर पाता है कोई कॉर्पोरेट इवेंट टीम बिल्डिंग उसके लिए आप प्रिपरेशन कैसे करते हैं ये मैं अपने लिए नहीं पूछ रहा मैं पूछ रहा हमारी सारी आर्टिस्ट कम्युनिटी के लिए क्योंकि आप हर जॉनर के काम में आप डांसर भी हैं आप कोरियोग्राफर भी हैं आप इवेंट्स भी होस्ट करती हैं इवेंट ऑर्गेनाइजर तो हर पर्सपेक्टिव को नजर में रखते हुए आप बेटर आंसर दे पाएंगी सो एक आर्टिस्ट को अपने आप को कैसे प्रिपेयर करना चाहिए ऐसे मुझे सबसे बड़ा एक इवेंट मिला था जो चेम्बनूर ज्वेलर्स का था दैट वाज चेम्बनूर फेस्ट दैट वाज वन ऑफ द बिगेस्ट इवेंट इन 2009 and 10 व्हिच आई गॉट दैट टाइम आई वाज नॉट सो प्रिपेयर्ड बट आई फेल्ट कि इफ आई हैव गॉट दैट अपॉर्चुनिटी आई नीड टू गिव माय 100% इन इट एंड फ्रॉम दैट मोमेंट वो जो इवेंट होने के बाद पीपल स्टार्टेड नोइंग मी इन द इंडस्ट्री मोर एज एन इवेंट ऑर्गेनाइजर एज अ एंकर एंड दैट चेंज माय ग्राफ So we just need to put in our 100%. Baki jo hai, do things with honesty. Jo hona hai, fir hote rahega. इसी से जुड़ा हुआ एक सवाल है अपॉर्चुनिटी आती है आपको पता जो अपॉर्चुनिटी बहुत बड़ी है जैसे कि आपने कहा लेकिन जो फीस आपको आगे से मिल रही है यू नो इट वेरी वेल दैट्स वेरी मच अंडरपेड एज पर माई कैलिबर माई स्टैंडर्ड माई एक्सपीरियंस एंड द वर्क आई एम गोना डू उस केस में कई बार अपना मन मार के या दूसरी चीजों को इग्नोर करते हुए काम कर लेते हैं इज इट राइट और रॉन्ग मेरे को खाली उनको एक ही चीज बोलना है आई एम अ आर्टिस्ट बट इवन आई हैव बिल्स टू पे सर मैं क्या बोलूं मतलब मेरे पास है नहीं कुछ मैं ऐसे भी इट्स अ फैक्ट मेरे को उतना ही बोलना है उनको हम ये नहीं कह सकते बिल हमें दे दो सॉरी देखो समझदार को इशारा काफी होता है वेरी वेल सेड राइट क्योंकि आर्टिस्ट कम्युनिटी जो है ना बहुत इन चीजों से जूझती है बहुत प्रॉब्लम्स आती है कई बार अब आप पूरे मन से पूरी यू नो निष्ठा के साथ कोई काम करते हैं आप निष्ठा एज इन निष्ठा हिंदी वाली सहेली नहीं निष्ठा जो पाजी मेरे को देख रहे हैं ऐसे हैं निष्ठा कौन है राइट आप काम करते हैं फाइनली वन डे यू फील कि आपको उस इवेंट मैनेजर ने या इवेंट ऑर्गेनाइजर ने आपकी पेमेंट पूरी नहीं करी या पैसे मार लिए आपके और गायब हो गया उस सिचुएशन में एक आर्टिस्ट को कैसे सोचना चाहिए मेरे साथ ऐसे काफी इंसिडेंट्स हुए जहां पर प्रोग्राम करने के बाद भी पैसे नहीं आए थे हाँ जी एक हाथ महीना मैंने फॉलो भी किया नहीं आया तो ठीक है मैं बोला जान दे तेरा नसीब रख ले तेरे पास ओके दे दिया तेरे को बट स्टिल उस टाइम इट हैपेंस हां दिमाग और मन को कैसे शांत किया क्योंकि उस टाइम पे लोग गलत स्टेप ले लेते हैं बैड यू फील कि अरे इतना हमने मेहनत किया इतना टाइम दिया हमारा इट्स नॉट अबाउट मनी इट्स अबाउट रिस्पेक्ट आप भले 2 रुपया भी दो पर वो इज्जत से दो नहीं तो फिर बोल दो कि मेरे पास पैसे नहीं है मैं फ्री में आके शो करके जाऊंगी आपके लिए जिनसे बोल रही यू हैव टू से यू शुड हैव दैट गट्स टू से दैट आई डोंट हैव मनी प्लीज कम एंड डू माय शो फ्री ऑफ कॉस्ट आई विल डू इट फॉर यू उतना बोलने की ताकत है तुम में तो शो करो वाह क्या बात है वही ना एक आर्टिस्ट से दो कंडीशंस में काम कर सकता है या तो फ्री में करेगा या आपके मन के पैसे पे काम करेगा मैं इतने पैसे ही लूंगा और काम करूंगा या करूंगी
अदरवाइज जय राम जी। नहीं आर्टिस्ट, आई नो मेनी आर्टिस्ट हु वर्क बिकॉज़ कभी-कभी ना अपॉर्चुनिटी की जरूरत होती है, नॉट ऑलवेज मनी, कभी वो अपॉर्चुनिटी उनका ग्राफ चेंज कर देगा, उनका लाइफ चेंज कर देगा, कि जो क्राउड के सामने आप परफॉर्म करने वाले हो वो बहुत मायने रखता है। देयर आर मेनी स्टेजेस वेयर आई हैव डन फ्री ऑफ कॉस्ट आल्सो, बट दोस पीपल हैव स्टूड विद मी इन माय बैड डेज, तो दैट रियली मैटर्स। तो that does not matter ki what time they paid me or no, maybe they didn't have to be very honest, ek show karne ke liye bahut paise ki zarurat hoti hai, it's not as easy as you see, to theek hai at times we have compromised, but when they stand with you you feel ha chalo it's fairly asli earning yahi hai aapki, yes yes that's what you अब कई बार आप मार्केट में जाती हैं, मार्केट एज इन इंडस्ट्री में लोग मिलते जुलते हैं पार्टीज में या मीटिंग्स होती हैं, और आपको अपने बारे में कुछ अपनी तरफ से अनकही या अनकरी बातें सुनने को मिलती हैं कि सिंधु ने तो ऐसा कहा था, सिंधु ने तो ऐसा किया था, सिंधु तो इंडिया से बाहर है वो शोज नहीं कर सकती, सिंधु को ये नहीं आता, सिंधु को वो नहीं आता, सिंधु टाइम पे नहीं आती, वट एवर, तब आपका रिएक्शन क्या होता है कि मैं फोन उठाऊं और अभी उसकी तू जा आइला मैं देखती अभी तू देख माजा सटकली, या फिर आप सामने जो बैठा उसको जवाब देते कि भाई तू समझदार है कि वो समझदार है, हाउ यू हैंडल दैट सिचुएशन? पहले तो मेरे को बहुत हंसी आती है, एक हद मेरे दो फ्रेंड्स हैं उनको फोन करके उसके बारे में चुगली कर लेती हूँ, गॉसिप कर लेती बोला आई फील यार, मैं खुद जब बोलती हूँ मेरे को नहीं आता तो तू कौन होता है मेरे को बोलने वाला, and I accept myself what I know and what I don't know and I know my plus and minus, मेरे को कुछ फर्क ही नहीं पड़ता है, as I said I don't want your certificate और ना तो मैं तेरे को सर्टिफिकेट दे रही हूँ, तो कुछ फर्क ही नहीं पड़ता, चिल यार, ऐसे तो बहुत कुछ बोले हैं, बहुत कुछ आए गए, बट कोई एक ऐसा वाक्य कि किसी चीज ने आपको एटलीस्ट सीख दियो कि हाँ यार ये बोला तो हो सकता, अगर किसी ने बोला और मैं नहीं करती मैं कर सकती तभी बोलेगा, चैलेंज के तौर पे कभी कोई ऐसा सेंटेंस या ऐसी चीजें बहुत आई है, बट एट टाइम्स सम थिंग्स वी कैन नॉट डिस्क्लोज इन फ्रंट ऑफ ऑल, बट दैट हैज बीन अ लर्निंग फेज, एंड बहुत क्लोज लोग भी कभी बोलते तो थोड़ा शॉकिंग हो जाता है कि अरे आपसे तो ये उम्मीद नहीं थी, बट फिर उनका उतना ही जजमेंट है, उनकी उतनी सोच है, वी कैन नॉट चेंज एनीवनस थिंकिंग, वेरी ट्रू। और पेमेंट जीएसटी और टीडीएस कटने के बाद मिलनी चाहिए क्या, कैसे लेनी चाहिए, थोड़ा सा फाइनेंस मैनेजमेंट भी सीख ले आपसे हाथ के हाथ, नहीं तू तेरे को जैसे चाहिए मेरे को भेज देना, मैं गूगल पे नंबर दे देती हूँ अभी बोल दू, डायरेक्ट क्रेडिट हो जाता है आजकल, थिंग्स हैव बिकम सो इजी यू नो, भाजी बहुत बहुत शानिया बहुत शानिया टाइम आपके लिए भी चेक आया हुआ है, आपके लिए भी चेक आया है, पंजाब में किसकी सरकार आएगी सरकार के बारे में बोलते तो मेरे को कुछ सुनाई नहीं देता, ये लिंक कट हो जाता है। आई थिंक रिलीजन और पॉलिटिक्स शुड नॉट बी डिस्कस्ड बिटवीन फ्रेंड्स, दैट्स राइट, वाह देखो स्वागत नहीं करोगे हमारा, मैं ये कहूंगा जो बच्ची मैं आपसे जी आपने इतना क्रिकेट ये एंकरिंग किया है, तो हाउ इज योर फीलिंग एंड योर फीडबैक, लाइक आपने क्या एंजॉय किया और क्या आपको थोड़ा एक चेंज नहीं, वैसे काफी और कहीं जगहों पे भी एंकरिंग की है मैंने, एक्चुअली स्पोर्ट्स इवेंट्स में थोड़ा नीश मार्केट होने के कारण एक मुकाम बना हुआ है, यस, आपके आसपास के आपके फ्रेंड्स हैं या फैमिली में जो बच्चे हैं जो टेलीविजन देखते हैं और स्पोर्ट्स देखते हैं, तो उन्होंने शायद हिंदी में रेसलिंग लिखी होगी काफी, टीएमए रेसलिंग का स्टार स्पोर्ट्स पे हिंदी में आया करती थी, so that's where it started from, actually main ek anchor hu ek mc hu, any kind of show I'd love to do and host it because I feel I'm in control and you have to be because you have to put the show in a timeline, yes, but I've had the honor to sort of take it to a spiritual level, it's about energies on a stage,
इट्स नॉट जस्ट नमस्कार भाई और बहनों, अगर आपने करवाना है वो मैं अपना ड्राइवर भेज दूंगा, वो कर देगा, उसकी गाड़ी में तेल डलवा देना, मैं उस पे सैर कर लूंगा, नो वरीज। इट्स अबाउट बीइंग अ पार्ट। एक दूध के ग्लास में आप अगर ऊपर तक भरा हुआ है और कभी भी छलक जाए तो आप वो चीनी है जो उसे मीठा करें, लेकर छलकने ना दें। Entertainment is complete. You are just the most irritating bit called an anchor. Because even on a ship, anchor is the loudest and it makes the most amount of noise to hold the ship down when it falls into the water. You know? Wo sochte hue, yes. I've hosted a lot of artists. I've been with the Dilair Mehndi for the longest possible time as his official MC anchor. Diljit Dosanjh ji ke liye last show jo mera tha wo Gaana.com ka tha, MMRDA ground. I was the official MC for him. Abhi baatein chal rahi hain. Let's see after lockdown ab kya hoga. Times have been tough, yes. But when I go on the stage, I am into a different zone. People call me arrogant, people call me strict, people call me loud. I'm all of those. Because I have the mic in my hand, you don't. I mean, not in that crude sense, but yes. When you are in front of 25, 35, 40, 100,000, 5 lakh लोग भी रहे हैं हमारे सामने, जहां पे कि हमारा स्टेज से क्लोज सर्किट सीसीटीवी के जरिए उन सब लोगों को सुनाया जा रहा था, और डिफरेंट साउंड स्टेशंस लगे थे टू कीप द नॉइज एट द सेम लेवल बिकॉज डिले में आती जाती है वो। इट्स ऑल देयर एनर्जी अगेंस्ट योर्स, और इन फ्रंट ऑफ यू यू आर द ओनली वन ऑन द स्टेज एंड देयर आर 5 lakh people in front of you, all you can see is black heads right in the end. If you, your aura, your energy is not strong and honest, you can lose the show and you can kill your career right there and then. Very true, very true. Kabhi aap yaad kijiyega, kabhi aap stage ke end pe pahunchiye, wahan pe khade ho jaiye, close your eyes and you see there is a crowd in front of you, you will feel a wall of energy. यहां से आपकी और वहां से उन 10,000, 15,000, 20,000 लोगों की, तो वो एक अगर सिमेट्री नहीं बनती और किधर भी वो पुश हो जाती है, वो शो आपका डिसबैलेंस हो जाएगा। एंड इट्स एन इंस्पिरेशन फॉर समबडी हु इज डूइंग सो मेनी थिंग्स टुगेदर। वी स्टिल हैव अ लॉट टू लर्न फ्रॉम यू। Like if someone asked me how you did it, my answer is I had no option. I had to. Wow. इसके बारे में थोड़ा बताइए और थोड़ा प्रकाश डालिए। नहीं, जैसे मैं बोला, my journey was not a silver spoon journey. Like it went from a क्या बोलते हैं wood to a steel. I'm sorry. I understand. It's a showcase about you. But when you said silver spoon, you had the right amount of spoons that you fed on. That's why you are here today. Any star anchor, star artist, or anybody with a silver spoon have to prove themselves. Otherwise, they will be kicked off. आपने जो किया है वो आपका एक That's a blessing. Yes, that blessing got me where I am today. Otherwise, I wouldn't be sitting in front of two great personalities like you. Oh, ये झूठ बोलता है। अभी ये पता नहीं कहाँ से ये झूठ बोलने के पैसे मिलते हैं। सच बोलने के पैसे नहीं मिलते, झूठ बोलने। मनन ने बोला था मेरे को ये सब ऐड करना। तो ये खुराफात पहले से चल रही थी। एवरीथिंग वॉज प्लैंड, राइट।
भाई और कुछ पूछना है पूछ लो यार, मैं तो मतलब की पूछा मतलब I would like to know the bank account number and pan card number and pin number for electronic transaction. मेरा गूगल नंबर बस हो गया, गूगल पे में पैसे आ जाएंगे मेरे को. हाँ, तो उसका पासवर्ड और यूजर नेम आप प्लीज हमें शेयर कर दीजिएगा. आप मेरे को भेजेंगे ना, मैं आपको राइट नहीं दे रही हूँ विड्रॉ करने की. क्या बात है, आई लाइक, आई वेरी मच लाइक, स्मार्ट है, सॉरी स्मार्ट है. आजकल बहुत जन ओटीपी नंबर मांगते हैं, पूरा अकाउंट खाली होता है. बॉस फाइनेंस, मैं भी वही कह रहा था, मैं एग्जैक्टली वही कह रहा था, मुझे वही फ्रॉड करके देखना है कि मैं जेल जाता हूं कि नहीं जाता हूं. ऐसे काफी अकाउंट्स हैं जिसमें जीरो बैलेंस चाहिए, तो वो भेज दूंगी आपको खेलने के. ओके, मैं देखो इस बीच में मैं नहीं बोल सकता, जब दो समझदार लोग पैसों की बातें कर रहे हो, मैं बेटर है एंजॉय करूं, सुनूं उसे. और शुक्र कर मैंने रुपयों की बात नहीं की, मैं पैसों पे ही बच गया हूं. मैं देखो फीड कर रहा था, ब्रेन फीड कर रहा था, पैसे नहीं रुपए की. राइट ऑस, बट इट्स सच अ वंडरफुल इवनिंग, इट वाज सीरियसली व्हाट एन वंडरफुल इवनिंग. अनएक्सपेक्टेडली वी हैड लॉट्स ऑफ फन, lots of knowledge, lots of experience exchanged, and I'm honored to be there in front of you both. Seriously, it's an honor. And मतलब मैं तो क्या बोलूँ, आप लोगों ने जितना कुछ बताया इतना शायद मैंने सीखा भी नहीं, देखा भी नहीं. बहुत कुछ सीखना, देखना, करना, आप लोगों के साथ चलना, आगे बढ़ना है. और माइकोलॉजी की टीम आपके साथ हमेशा है और हमेशा रहेगी. This is our promise, me and Manu Takral, along with Joe Paji. Seriously, promising that Mycology is with you for sure. The complete team is with you wherever you need. Us, just say we are there. Thank you so much. It means a lot. Thank you. Thank you so much. Thank you so very much. So this is me, Manan Takral, and my Ustad Ji, Joe Bhatpaji, and complete team of Mycology saying thank you once again. We'll catch you soon. And to all our viewers for taking their time out this evening to be with us.